बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज बंगोपसागर पुणी बात्या संभावना 21 घूर्णिबलय सृष्टि होवार संभावना 22 लघुचाप 24 अवपात परवर्ती 3 दिन मध्य आहरी अधिक घनीभूत होवार संभावना ट्विट कर सूचना देले भारतीय पाणीपाग वैज्ञानिक उमाशंकर दास तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक वीडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज यहाँ चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज पुणी आसूची लघुचाप पुणी आसूची बात्या बढ़िला बात्या भय तेज पुणी एक लघुचाप 22 तारिख बेलू दक्षिण पूर्व बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि होवार संभावना समुद्र भितर पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर घनीभूत हो 24 तारिख बेलू दक्षिण बंगोपसागरीय केन्द्रीय अंचल में अवपात परिणत हो परवर्ती 48 घंटे गतिर दिग बजाय रखा सहित दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर आहरी अधिक घनीभूत होवार संभावना रही तेज लघुचाप प्रभाव में उपकूल दक्षिण ओडिशा रे भारी वर्षा होवार संभावना रही तेज अबले लघुचाप आसुथिबारु बात्या आशंका जदिव लघुचाप अवपात परिणत होगा केते शक्तिशाली हेब केउं पथरे आगक बढ़ स्थलभाग आड़कू माड़ी आसब कि एने कौन स्पष्ट सूचना बर्तमान सुधा मिली नहीं किंतु असमय लघुचाप सृष्टि होता बात्या होवार आशंका सृष्टि अधिक करुछे जो समय हाड़भंगा शीत होगा कथा से समय लघुचाप होगा जलवायु परिवर्तन एक संकेत बोली कहीपर बर्तमान नवेम्बर मास चली समय प्रबल शीत अनुभव होगा कथा किंतु बर्तमान से भली शीत पड़ ना बेले बात्या आशंका सृष्टि होइछे जहाँ एक चिंतार विषय पलटुवा बेले चाषी कूल एवं चिंतार पड़ जाइए तेज आसूची बड़ वर्षा 22 प्रबल वर्षा दक्षिण पूर्व बंगोपसागर आसंता 22 तारिख में एक लघुचाप सृष्टि होवार संभावना होता बेले यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति कर घनीभूत होवार आशंका रही है 24 तारिख बेलू दक्षिण बंगोपसागर केन्द्रीय अंचल में यह अवपात रूप नहीं पारे 48 घंटे यह आहरी अधिक भयंकर हो तेज पुणी तीव्र बेगर माड़ी आसूची बात्या फसल अमल सीजन थिबारु चिंतार चाषी पुणी प्रबल वर्षा भयंकर बात्या चिंतार चाषी धान फसल अमल बेले पाखे आसला बेलू डराइलाणी लघुचाप वर्षा भय हाँ आज्ञा तीव्र बेगर माड़ी आसूची आउ एक लघुचाप बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभव रही आसंता 22 तारिख में लघुचाप नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो एही लघुचाप 24 तारिख बेलू अवपातर रूप नेबार संभव रही तेज यही समय जेहेतु फसल अमल समय एमितिरे यह पूर्व बात्या मंथा आसी जहाँ क्षयक्षति कर सारी आउ एबे धान कटाकटी समय जदि वर्षा हुए ताहा चाषी मेरुदंड भांगीदेव तेबे एबे सुधा लघुचाप वर्षा नहीं स्पष्ट होने बेले केवल अनुमान कर केउं जिला अधिक प्रभावित हो एवं केउं स्थान में अधिक वर्षा पवन हो से नहीं कौन स्पष्ट सूचना आसीना तेज आसपे आउ एक बात्या 22 लघुचाप 24 अवपात नहीं आईएमडी आकलन 26 ରୁ 28 तारिख जाए प्रबल वर्षा मास शेष बेलू आसब कि बात्या अक्टोबर बात्या मंथा डराई ठीक मसे पर नवेम्बर 28 तारिख बेलू उत्तर आंध्र प्रदेश और दक्षिण ओडिशा आड़कू आउ एक बात्या माड़ी आसब एमती किसी आशंका दाना बांधिलाणी पाणीपाग पूर्वानुमान विशेषज्ञ अनुमान होउछि ओडिशा रे सीधासलख माड़ नहले भी यार प्रभाव में 3-4 दिन प्रबल वर्षा हो पारे दक्षिण उपकूल एवं अभ्यंतरण ओडिशा रे ये अनुमान सत हेले धान फसल विशेष क्षयक्षति होवार आशंका रही तेज लघुचापटी जदि बात्यार रूप निए तेज यार ना सेनियर रखाजिव बोली कहुଯାଇଛି।